गजब का ट्रैक्टर है। वाह क्या प्यारा है। ओहो ओ ये क्या गजब ट्रैक्टर है। अरे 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 ओ गॉड, ये तो गिर गया पानी के अंदर। प्लीज हेल्प मी, कोई बचाओ, प्लीज हेल्प मी प्लीज। टिनिन जल्दी से जेसीबी लेकर आओ, हमारे ट्रैक्टर को सीधा करो। सीधा नहीं हो पा रहा है, प्लीज कैसे सीधा करी। चलो दूसरा दिमाग लगाते। चलो खींचते हैं। हमारी जेसीबी ने ट्रैक्टर को सीधा कर लिया है। ओ ये क्या गजब का मजा। वाह क्या प्यारी। ओ ट्रैक्टर बाहर आ गया नदी से। वाह।